नमस्ते दोस्तों, मैं अश्विनी कुमार सरकार और आप देख रहे हैं टेक्निकल रास्ता। दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक कैडी केस। ये जो कैडी केस है, इसकी मदद से मैं एक लैपटॉप में 2 हार्ड डिस्क लगाऊंगा या तो 2 SSD लगाऊंगा। अदरवाइज एक हार्ड डिस्क एक SSD आप लगा सकते हैं। चलिए कैसे लगाएंगे वो मैं दिखा देता हूँ। ये है मेरा नया SSD और ये है मेरा कैडी केस। ये जो लैपटॉप है ये लेनोवो का G5080 लैपटॉप है, जिसमें मैं ये SSD आज इंस्टॉल करूँगा। ये जो लैपटॉप है ये अब तक हार्ड डिस्क से चल रहा था, लेकिन मुझे हार्ड डिस्क भी चाहिए प्लस SSD भी इसमें इंस्टॉल होना चाहिए। चलिए दोनों एक साथ कैसे करता है मैं दिखा देता हूँ। सबसे पहले आप लैपटॉप को बैक साइड में बैटरी खोल दीजिए। ये मैंने बैटरी खोल दिया। अभी आप नीचे की तरफ जो 3 स्क्रू है उसको भी आप खोल दीजिए। ये तीनों स्क्रू मैंने खोल दिया है। अभी मैं तीनों स्क्रू एक मैग्नेट के थ्रू से निकाल देता हूँ। अभी जो ये प्लेट है इसको पीछे की तरफ पुश करके इसको खोल देता हूँ। मैंने इसका ढक्कन खोल दिया। अभी देखिए ये जो हार्ड डिस्क है इसको खोल के यहाँ पे मैं SSD लगाऊंगा और ये जो कैडी केस है इस कैडी केस में मैं इस हार्ड डिस्क लगाऊंगा। तब मुझे सीमोस में कुछ चेंजेस करने का जरूरत नहीं है। चलिए इसको खोल देता हूँ। अभी यहाँ पे मैंने चारों स्क्रू खोल दिया है। अभी इसको पीछे की तरफ पुश करके हार्ड डिस्क को खोल देता हूँ। ये हार्ड डिस्क मैंने खोल दिया। अभी हार्ड डिस्क और ये जो SSD है दोनों का तरफ देख लीजिए किस तरफ आपका कनेक्टिंग पॉइंट है, उसको रखा है। अभी इसको क्या करना, ये दोनों स्क्रू और इस साइड का ये दोनों स्क्रू को खोलना पड़ेगा। ये मैंने एक साइड का खोल दिया है। इसको आप इस तरफ रख लीजिए ऐसे करके। अभी इस तरफ वाला भी मैं खोल देता हूँ। ये मैंने चारों तरफ स्क्रू खोल दिया है। ऐसा करके इसको लगाना है, तो मैं लगा देता हूँ। और फ्रंट साइड में आपका कनेक्टिंग पॉइंट होना चाहिए। तो मैंने ये होल को होल मिला दिया है। अभी आप इसमें मैं स्क्रू डाल देता हूँ। ये मैंने स्क्रू डाल दिया, अब इसको लगाना है। ये मैंने लगा दिया एक स्क्रू, और दूसरा वाला स्क्रू भी मैं लगा देता हूँ। ये लग गया दोनों तरफ स्क्रू। तो इस तरफ लगाना है। ये मैंने चारों तरफ स्क्रू लगा दिया है। अभी इस प्लेट को यहाँ पे बिछाना है। ये बैठ गया। अभी इसके साइड में चारों स्क्रू लगा देना है। तो मैं ये वाला स्क्रू खोल देता हूँ। ये जो स्क्रू खोलने के बाद आप DVD राइटर है इसको आप निकाल दीजिए। ये DVD राइटर निकल गया। अभी इस DVD राइटर के जगह में ये वाला DVD राइटर लगाना है जो ब्लैंक है। इसके जगह में ये हार्ड डिस्क बैठ जाएगा। चलिए इसको खोल के देखता हूँ। अगर आप लेनोवो का G5080 लैपटॉप यूज़ कर रहे हैं तो आप जरूर 9.0 mm वाला ही मंगवाइए, लेकिन दूसरा वाला मंगवाएंगे तो थोड़ा ज़्यादा बड़ा हो सकता है, नहीं तो आप साइज़ मेजर कर लीजिए। चलिए मैं थिकनेस मेजर करके दिखाता हूँ। ये मैंने ऐसे मेजर करके दिखा रहा हूँ मैं आपको। अभी ये थिकनेस दिखा रहा है 9.0 mm। मतलब आपको जो कैडी केस मंगवाना है उसमें आपको 9 mm का कैडी केस ही चाहिए। तो ये जो कैडी केस है ये 9 mm का है। यहाँ पे देखिए 9.0 mm। तो ये वाला कैडी केस इसमें लगाऊंगा तो ये इसमें लग जाएगा आराम से। चलिए कैडी केस को खोलने पे 4 स्क्रू का सेट मिलता है जो इस हार्ड डिस्क को यहाँ पे लगाने के लिए जरूरत पड़ेगा। एक आपको स्क्रू ड्राइवर मिलेगा, इस स्क्रू ड्राइवर से आप हार्ड डिस्क को यहाँ पे लगा सकते हैं। ये जो कैडी केस है इस शेप में है, तो हमको इस शेप नहीं में रखना है। उसके बाद
ये जो DVD राइटर है ये लॉक करने के लिए ये वाला ऑप्शन मिलता है, लेकिन ये वाला क्लिप यहाँ पे नहीं है, तो इसी क्लिप को खोल के यहाँ पे लगाना पड़ेगा। उसको नीचे में पकड़ लिया, अभी इसको खोल के यहाँ पे लगाना है। स्क्रू ड्राइवर को मदद से खोल देता हूँ। मैंने खोल दिया, अभी इसको यहाँ पे लगाना है। अभी इसको यहाँ पे लगाना है, मैं स्क्रू लगा देता हूँ इसमें। तो मैंने इसको यहाँ पे लगा दिया है। अभी इस हार्ड डिस्क को यहाँ पे बिठाना है। तो बिठाने के लिए आपको पहले इसमें लगाना पड़ेगा हार्ड डिस्क को। सबसे पहले आप यहाँ पे हार्ड डिस्क को यहाँ पे कनेक्टिंग पॉइंट के साथ कनेक्ट कर लीजिए। मैंने ये देखिए ऐसे करके कनेक्ट हो गया। अभी इसका साथ जो 4 स्क्रू दिया है उस स्क्रू को साइड से आप लगा दीजिए। यहाँ पे एक, यहाँ पे एक, यहाँ पे एक और यहाँ पे एक। चलिए मैं लगा देता हूँ। एक लगा दिया, 2 लगा दिया, इस तरफ 3 लगा दिया, ये हो गया 4। देखिए चारों मैंने लगा दिया, तो ये लग चुका है। अभी इसको इसके अंदर में डालना है। तो डालने के लिए इसका फ्रंट में जो कैप होता है वो कैप यहाँ पे दिया नहीं है, तो DVD राइटर का जो कैप है उसको खोल के यहाँ पे लगाना पड़ेगा। अभी ये जो DVD राइटर है ये मैंने लैपटॉप से खोल दिया है, क्योंकि इसको खोलने के लिए फिर से पावर में लगाना पड़ेगा। तो आप एक काम कर सकते हैं, कोई भी आप एक सुई ले लीजिए, इस सुई से आप इस DVD राइटर को खोल सकते हैं। हर DVD राइटर में एक छोटा सा होल रहता है, जो इमरजेंसी पड़ने पे उसको दबा के खोला जाए। तो ये सुई को मैं यहाँ पे डाल के थोड़ा सा दबाने से खुल जाएगा। ये डाल दिया, ये खुल गया। इसका जो ये प्लेट है इसको निकाल के इसमें लगाना है। इस प्लेट को निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, और इसको थोड़ा बैंड कर दीजिए तो ये खुल जाएगा। ये मैंने इस तरफ पकड़ा है, इस तरफ डाउन है, इसको वैसे खोल दिया मैंने, ये निकल गया और इधर से भी निकल गया। यहाँ पे जोर लगाने से ये जगह टूट सकता है, इसको मैं यहाँ पे लगाना है। सेम उसी तरह इसको डालना है। आप देख लीजिए डालने से पहले किस तरह था, ये ऐसा था। तो इसका जो लैपटॉप का जो डाउन साइड है नीचे की तरफ है, तो ऐसे ही लगाना पड़ेगा। वैसे लगा देता हूँ, ये देखिए ये लग गया। अभी मैं इसको इसमें डाल दूंगा। ये हार्ड डिस्क इसमें लग गया। इसमें अभी इसका जो स्क्रू है ये लगा देता हूँ। अभी आप इस प्लेट को लगा दीजिए और तीनों स्क्रू इसमें लगा दीजिए। अभी मैं तीनों स्क्रू इसमें लगा दूंगा। अभी मैं बैटरी लगा देता हूँ। हो गया कंप्लीट। लॉगिन हो रहा है। अभी मेरा SSD से कंप्यूटर ऑन हो रहा है। ऑन हो गया। ये मेरा SSD हो गया और बाकी जो हार्ड डिस्क है वो मेरा आ गया है। ये जो D ड्राइव है और E ड्राइव है ये तो सिस्टम हार्ड डिस्क का सिस्टम रिजर्व फाइल है। और ये जो हो गया आपका E ड्राइव, ये मेरा जो E ड्राइव है ये एक्चुअली हार्ड डिस्क में C ड्राइव था। तो ये दोनों को मैं फॉर्मेट कर लूँगा और एक पार्टीशन बना लूँगा। तो दोस्तों मेरा ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और जिसने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।